हाय फ्रेंड, मैं हूं डॉक्टर भरत। क्या आपको बार बार कोल्ड कफ यानी कि सर्दी खांसी की असर हो जाती है? जैसे ही सीजन चेंज होती है आपको ये सर्दी खांसी हो जाती है, तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। यहाँ पर हम सुजोक एक्यूप्रेशर के ऐसे जादुई पॉइंट्स आपको सिखाने वाले कि जिनके जरिए आप ये सीजनल एलर्जी या तो इन्फेक्शन की वजह से जो कोल्ड कफ आपको होता है, इनका इलाज बहुत ही आसानी से आप घर पर ही बिना किसी खर्चे के, बिना किसी दवाई के कर सकते हो। तो यहां पर हमें यह सुजोक थेरापी 3 स्टेप में करनी है। पहले स्टेप में पॉइंट का लोकेशन फाइंड आउट करना है, दूसरे स्टेप में वह पॉइंट को हमें एक्टिवेट करना है, स्टेप 3 में हमें वह पॉइंट पर सीड एप्लीकेशन करना है। यहां पर पहले जान लेते हैं कि कौन से पॉइंट पर हमें ट्रीटमेंट करनी है। हमारा जो लंग्स होते हैं, हमारे जो फेफड़े होते हैं, वह हमारे शरीर का सबसे बड़ा प्रोटेक्शन देने वाला ऑर्गन है। तो यह लंग्स को हमें ट्रीटमेंट देनी है। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इनका इलाज चाहते हो तो यह लंग्स को खास ट्रीटमेंट देनी है। लंग्स की एनर्जी हमें बढ़ाने की जरूरत हो जाती है। और यहाँ पर हमें नाक के पॉइंट दबाने और थ्रोट के पॉइंट दबाने हैं, क्योंकि सर्दी की शुरुआत होती है तो नाक में उनके सिम्टम दिखते हैं। नाक में उनके सिम्टम दिखने शुरू हो जाते हैं। रनी नोज होता है, नोज आपका ब्लॉक हो जाता है, वहां पर इरिटेशन होता है। इनके अलावा सोर थ्रोट हो जाती है, गले में खराश हो जाती है, कफिंग होते हैं। इसलिए सिम्टोमेटिक रिलीफ के लिए आपको यह नोज और थ्रोट के पॉइंट दबाने, पर लॉन्ग टर्म परमानेंट सॉल्यूशन के लिए आपको यह लंग्स के पॉइंट से खास दबाने। अगर आपको पता है कि कौन सी सीजन में आपको तकलीफ होती है तो आप तुरंत ही वह सीजन में 4 या तो 5 दिन के लिए सिर्फ आप ये लंग्स के पॉइंट पर ट्रीटमेंट कर दीजिए। आपकी वह सीजन आराम से निकल जाएगी। पर अगर आपको यह कंडीशन हो रही यानी कि कोल्ड और कफ हो गया है तो यह तीनों पॉइंट पर आपको ट्रीटमेंट देनी है। तो पहला स्टेप जान लेते हैं, यानी कि एग्जैक्ट पॉइंट का लोकेशन फाइंड आउट कर लेते हैं। यहां पर हमारी जो पूरी बॉडी होती है वह हमारे हाथ में समाई हुई होती है। यहाँ पर मेन कोरस्पोंडेंस और इंसेक्ट कोरस्पोंडेंस, ये दोनों पर हमें ट्रीटमेंट करनी है। तो बहुत ही जल्दी और कम समय में आपको यह इफेक्ट मिलना शुरू हो जाएगी। और इंसेक्ट कोरस्पोंडेंस यानी कि हमारी जो पूरी बॉडी है वह हमारे उंगली में समाई हुई होती है, यानी कि यहाँ पर हमें ट्रीटमेंट देनी है। यह हो गया इंसेक्ट, यह हो गया मेन कोरस्पोंडेंस। मेन कोरस्पोंडेंस के लिए आपको अपने हाथ की पोजीशन इस तरीके से रखनी है। थंब आपका वर्टिकल ऊपर की डायरेक्शन में रहना चाहिए। तो यह हो गया हमारा हेड और यह हो गया हमारी चेस्ट। तो यहां पर जहां पर से थंब प्रिंट की शुरुआत होती है, सबसे सेंटर पॉइंट थंब का, वह हमारा नोज है। इनके आप आसपास आप नोज ड्रॉ कर लीजिए। तो यह हो गया हमारा फर्स्ट पॉइंट, नोज का पॉइंट। इसी तरीके से हमारा जो मुंह है, मुंह के पीछे यहां तक हमारा थ्रोट का एरिया होता है। तो यहां पर यह मुंह हो गया, माउथ हो गया, इनके पीछे नीचे तक यहां तक हमें यह हमारे थ्रोट के पॉइंट को दबाना है। यह हो गया हमारा दूसरा पॉइंट। लंग्स के पॉइंट हमारे चेस्ट में, लंग्स आते, फेफड़े आते। यह हो गया हमारा चेस्ट। जो थंब है, थंब का अंदर का जो रूट है वहां से लेके जो पूरा उभरा हुआ पार्ट है, इनको कवर करना है। थंब के बाहर की जो एंड है, बाहर का एंड, वहां तक यह बॉर्डर लेने। तो यह पूरी चेस्ट है। चेस्ट के अंदर यह 2 लंग्स है, यह लेफ्ट लंग, यह राइट लंग। तो इस तरीके से यह तीनों पॉइंट को पहले हमें मार्क कर लेना है। यह हो गया मेन कोरस्पोंडेंस। इंसेक्ट कोरस्पोंडेंस में उंगली ऐसे सीधी रखनी है। यह हेड है, यह हमारी चेस्ट है, यह हमारा एब्डोमेन है। सेम यहां पर हमने देखा था वैसे ही यह जो लास्ट डिजिट है, इनका सेंटर पॉइंट जहां से फिंगरप्रिंट की शुरुआत होती है, वह पॉइंट हमारा नोज है। तो यह हो गया फर्स्ट पॉइंट। जो माउथ है, माउथ के नीचे यहां तक हमारा थ्रोट हो जाता है। इसी तरीके से यह चेस्ट है, चेस्ट में यहां पर यह 2 लंग्स हो जाते हैं। यह तीनों पॉइंट यहां पर मार्क कर लेने। यह हो गया हमारा स्टेप 1। स्टेप 2 में यह सभी पॉइंट को हमें एक्टिवेट कर लेना है। अगर ऐसा आपके पास टूल है तो बहुत ही अच्छी बात है। यह टूल नहीं है तो आप पेन का इस्तेमाल करके भी यह सभी पॉइंट को अच्छी तरीके से एक्टिवेट कर सकते हो। तो यहां पर नोज के पॉइंट, थ्रोट के पॉइंट और यह लंग्स के पॉइंट, यह सभी पॉइंट को अच्छी तरीके से एक्टिवेट कर लेना है। इस तरीके से भी आप एक्टिवेट कर सकते हो। दबाव थोड़ा ज्यादा देना है, जहां पर आपको हल्का हल्का दर्द होना शुरू हो जाए वहां तक आपको पॉइंट को दबाना है। वह खास ध्यान में रखना है। आप हल्के हल्के ऊपर ऊपर दबाओगे तो कोई फायदा आपको नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से सभी पॉइंट को हमें अच्छी तरीके से एक्टिवेट कर लेना है, स्टिमुलेट कर लेना है।
वहां पर एक्यूप्रेशर देना है। पेन का इस्तेमाल करके भी इसी तरीके से सभी पॉइंट को आप दबा सकते हो। हर एक पॉइंट पर कम से कम आपको 1 मिनट के लिए दबाव देना, यानी कि 3 पॉइंट यहाँ पर, 3 मिनट यहाँ पर, 3 मिनट यहाँ पर, यानी कि 6 to 7 मिनट में आपका यह स्टेप नंबर 2 यानी कि पॉइंट को एक्टिवेट करने वाला जो स्टेप है वह खत्म हो जाएगा। इनके बाद आता है स्टेप 3 यानी कि सभी पॉइंट पर हमें सीड एप्लीकेशन करने। कौन से सीड लेना है? कोई भी सीड आप ले सकते हो, मेथी के दाने ले सकते हो, मूंग के दाने ले सकते हो, आप मटर के दाने ले सकते हो, ब्लैक पेपर सीड, एप्पल के सीड, वाटरमेलन सीड, लेमन सीड, या तो फिर जवार के दाने भी ले सकते हो। यहां पर मैं मेथी के दाने ले रहा हूं और मूंग के दाने, ये दोनों दानों को अलग अलग जगह पे लगा रहा हूं। जो छोटे पॉइंट है वहां पर एक मूंग का दाना लगा रहा हूं, जो बड़ा एरिया है वहां पर मेथी के काफी सारे दाने लगा रहा हूं। आपको इस तरीके से पेपर टेप लेनी है, मेडिकल स्टोर पर आराम से यह मिल जाएगी। तो इस तरीके से पहला जो पॉइंट है वह पॉइंट हमारा नोज का पॉइंट है। इस तरीके से एक मूंग का दाना पेपर टेप पर चिपका देना है। फिर हमारा जो नोज का पॉइंट है वह नोज के पॉइंट पर यह दाने को इस तरीके से लगा देना है। तो यह हो गया हमारा नोज का पॉइंट। इसी तरीके से फिर हम थ्रोट के पॉइंट को, मेथी के दाने मैंने पेपर टेप पर लगा दिए। फिर जो हमारा थ्रोट का पॉइंट है वहां पर इनको इस तरीके से लगा देना है। यह हो गया थ्रोट का पॉइंट। यह एरिया बड़ा है तो आपको पेपर टेप के ऊपर काफी सारे दाने लगाने पड़ेंगे। पूरी एक दाने की चादर बना लेनी है इस तरीके से। ये जो लंग्स के पॉइंट है इनके ऊपर आप दूसरी पेपर टेप भी लगा दीजिए। मैं यहां पर नहीं लगा रहा हूं। यह हो गए लंग्स के पॉइंट। तीनों पॉइंट ले लिए, नोज के, थ्रोट के और लंग्स के पॉइंट। यह हो गया मेन कॉरेस्पोंडेंस इंसेक्ट में। पहला पॉइंट हमें लेना है नोज का पॉइंट। एक मूंग का दाना लगा दिया। नोज का पॉइंट छोटा है इसलिए एक मूंग के दाने से ही काम चल जाएगा। फिर आता है थ्रोट का पॉइंट। फिर आते हैं लंग्स के पॉइंट। एक ही टेप पर इस तरीके से मेथी के दाने लगा देना है, इनको चिपका देना है। तो यह हो गए इंसेक्ट कॉरेस्पोंडेंस। यहां पर हमने नोज, थ्रोट और लंग्स के पॉइंट पर सीड लगा दिए। तो इस तरीके से दाने हमें लगाने हैं। दाने क्यों लगाने हैं? क्योंकि सीड में हीलिंग पावर होता है, जर्मिनेटिंग एनर्जी होती है, जो कि हमारा डिसीज उनको हील करने में हमें हेल्प करती है। इसीलिए सीड बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। इनके अलावा आप सीड को पूरा दिन लगा के रख सकते हो, या तो फिर रात को लगा दिए, सुबह इनको निकाल दीजिए। सीड को अगर दिन में लगा रहे हो, आपके पास टाइम है, तो हर एक घंटे 1 या तो 2 मिनट के लिए सभी पॉइंट को, सभी सीड को अच्छी तरीके से दबाइए, तो बहुत ही अच्छा और बहुत ही जल्दी आपको रिजल्ट मिलेगा। इनके अलावा यह सीड को आपको दूसरी बार यूज नहीं करने, यानी कि सेम सीड आपको दूसरी बार इस्तेमाल नहीं करने, क्योंकि सीड होता है, उनकी जो एनर्जी होती है वह जो हमारा डिसीज है उनको हील करने में यूटिलाइज्ड हो जाती है। इसलिए फिर यह सेम सीड हमारे कोई काम के नहीं रहते। दूसरी बार ट्रीटमेंट के लिए हमें नए सीड इस्तेमाल करना जरूरी हो जाता है। यह बात आपको खास ध्यान में रखनी है। तो इस तरीके से यह सिंपल सा 3 स्टेप फॉलो करके आप सीजनल एलर्जिक या तो इन्फेक्शन की वजह से जो आपको कोल्ड एंड कफ हो रहा है, इनका इलाज बहुत ही आसानी से आप घर पर ही बिना किसी दवाई के, बिना किसी खर्चे के कर सकते हो। तो आशा रखता हूं कि आपको हमारी इंफॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो यह वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करिएगा ताकि सभी को हेल्प मिल पाए। और ऐसी अच्छी इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।